देवभूमि कुल्लू जिला में लोकतंत्र आवाज आपकी सामाजिक संस्था का गठन किया गया, जिसमें विभिन्न सामाजिक विकास के आंदोलनों से जुड़े महिमन चंद्र को समन्वयक बनाया गया। इस बैठक में सभी सदस्यों ने समाज के विभिन्न मुद्दों को लेकर मंथन किया। बैठक में सभी सदस्यों ने अपने अपने सुझाव दिए। इस मौके पर महिमन शर्मा ने कहा कि कुल्लू जिला में 100 से अधिक संगठन समाज सेवा के कार्य में लगे हैं, लेकिन आज जातीय भेदभाव, सांप्रदायिकता जैसे ज्वलनशील मुद्दों की बाढ़ आ गई है। उन्होंने कहा कि देश में युवा जो भारत का भविष्य है, उन युवाओं का ध्यान इस वजह से समाज के अन्य ज्वलनशील मुद्दों से भटकता जा रहा है। लोकतंत्र आवाज आपकी सामाजिक संस्था देश के मूल ज्वलंत मुद्दों पर काम करने के लिए गठित की गई है। तो आज कुल्लू में लगभग 1100 से ऊपर के संगठन समाज सेवा के कार्यों में लिप्त हैं, लेकिन हर जो सामाजिक संगठन है उनका जनरली जो मोटिव है वो कुछ एक बिंदुओं पे काम कर रहे हैं। पिछले कई सालों से हम लोग देख रहे हैं कि जो चीज़ें हमारे खत्म हो जानी चाहिए थी समाज में, उसमें हम रूढ़ियों की बात करते हैं, हम उसमें जाति पाति की बात करते हैं, हम उनमें सांप्रदायिकता की बात करते हैं। इस किस्म के जो जितने भी नॉन इश्यूज हैं उसकी बाढ़ आ गई हुई है सोसाइटी में। उसकी वजह से जितना भी खास करके हमारे युवा साथी हैं जो भारत का भविष्य है, उन लोगों का जो फोकस है उन चीज़ों की तरफ ज़्यादा चला जा रहा है और उनका अपने परिवार के निर्माण और उसके साथ साथ जो है सामाजिक जितना जो सामाजिक समरसता का काम है उन सब चीज़ों से उनका ध्यान हटता चला जा रहा है। तो ऐसी एक सोच उभरी थी जो हमारे विभिन्न सामाजिक कार्यों में लिप्त हैं हमारे साथी, कि क्यों ना एक बृहत संगठन तैयार किया जाए जो 3 मूल बिंदुओं के ऊपर काम करे। 3 मूल बिंदुओं में सबसे बड़ा जो जरूरी आज की डेट में जो बिंदु है वो है समरसता का अभाव। वो चाहे समरसता जाति पाति के आधार पे हो, वो जो समरसता धर्म के आधार पे हो, वो चाहे समरसता आर्थिक रूप से हो, हम समरसता के लिए काम करें ताकि ये जो भारतीय समाज है वो 22वीं सेंचुरी की तरफ हम लोग जा रहे हैं, तो उन सब जितनी भी रूढ़ियों को पीछे छोड़ते हुए आगे जाए। दूसरा जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है आर्थिक सुदृढ़ीकरण। जैसा कि मैंने कहा, जितने भी नॉन इश्यूज के ऊपर हम बात करते हैं आज की डेट में, जितने भी उसकी वजह से क्या हो रहा है कि हमारा जो दिमाग है वो केंद्रित नहीं कर पा रहा है हमारी डे टू डे जरूरतों के ऊपर। जो दैनिक हमारी ज़रूरतें हैं, आगे जो हमारा भविष्य है, उस हिसाब से जो आने वाली जो पीढ़ी है, हम ये देख पा रहे हैं आज की डेट में कि उनका जो भविष्य है, आर्थिक भविष्य है, वो कहीं भी हमें नजर नहीं आ रहा है। इसलिए हम चाह रहे हैं कि ये संगठन लोगों का जो फोकस है नॉन इश्यूज से हटा के उनके अपने आर्थिक सुदृढ़ीकरण की तरफ लेके जाए। तीसरा जो मूल बिंदु है वो है समाज में वैज्ञानिक सोच की कमी। आज जहां हम आज चांद पे जा रहे हैं, मंगल ग्रह पे जा रहे हैं, पूरे का पूरा ब्रह्मांड हम लोगों ने एक्सप्लोर कर लिया है। अगर हम काफ़ी पीछे भी अगर हम जाते हैं तो उस वक्त भी लोग जितने भी हमारे नवग्रह हैं, जितने भी अपन पूरी पृथ्वी की संरचना है, इस तरह की 100 पृथ्वी बोलते हैं हम, 100 पृथ्वी ऐसी हैं, वहाँ तक हमारा विज्ञान पहुँच गया था। लेकिन ना जाने क्या कारण रहा कि हम वैज्ञानिक आधार से, वैज्ञानिक सोच से पीछे हटते हटते आज की डेट में चमत्कार के ऊपर विश्वास करके बैठ गए हैं। और ये चमत्कार के ऊपर विश्वास करके हम बैठे हैं, वही आज की डेट में जो भारतीयों के, खास भारतीय समाज में पिछड़ने का सबसे बड़ा कारण है। तो हमने सामूहिक निर्णय ये लिया कि हम साइंटिफिक टेम्परामेंट की बात करेंगे, हम लॉजिक की बात करेंगे। अगर कहीं भी कोई बात चल रही है, समाज में जो रूढ़ियां हैं उनको अगर खत्म करना, जो आडंबर है उनको खत्म करना है, तो हमको आने वाली पीढ़ियों के सामने उसके लॉजिक के ऊपर प्रश्न उठाने की बात करनी पड़ेगी, ताकि वो इन सब चीज़ों को वैज्ञानिक आधार पे सोच समझ के इनसे निजात पा सकें, ताकि एक नए भारतीय समाज का निर्माण हम कर सकें। हमारा टाइम तो निकल गया, हमारा समय तो निकल गया, लेकिन जो हमारी आने वाली जो पीढ़ियां हैं, कम से कम उनको एक ऐसा भविष्य हम दे सकें कि हम 22वीं सदी की ओर जा रहे हैं और समाज यू टर्न ले रहा है 13वीं सदी की ओर, 16वीं सदी की ओर, 17वीं सदी की ओर। हम ये चाहते हैं कि वो 22वीं सदी की ओर ना सोचें, बल्कि 23वीं, 24वीं और 25वीं सदी की तरफ उनकी सोच जाए, बिल्कुल वैज्ञानिक आधार पर।